नमस्कार सभी को। स्वागत है आपका जेएनसी क्लास में। आज जो हम बात करने वाले हैं, जो हमारा थियोरेटिकल टॉपिक रहेगा, जो कि नॉर्मल लॉन्ग साउंड एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी लाइक एबनॉर्मल एंड नॉर्मल लॉन्ग साउंड के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो देखो पहले अडल्ट में जो है, अडल्ट में आपको कौन सा लॉन्ग साउंड सुनाई देगा, जो कि एनाटॉमिकली फिजियोलॉजिकली जो होता है, एंड आपको चिल्ड्रन में कौन सा लॉन्ग साउंड सुनाई देगा। ठीक है, तो आपका एडल्ट में जो देखो, आप सभी को अगर किसी को पता नहीं है तो ये वीडियो देख लो। एक होता है वेसिकुलर, एक होता है रेजोनेंस, और भी बहुत सारा टाइप्स होता है, उसके बारे में बात करेंगे। तो एडल्ट में जो आपका लॉन्ग साउंड सुनाई देता है, एडल्ट में जो लॉन्ग साउंड आपका सुनाई देता है वो होती है, क्या होती है, वेसिकुलर। ठीक है, तो अगर आपको पूछा जाए कि वेसिकुलर साउंड कैसा सुनाई देता है, ठीक है, वेसिकुलर साउंड में क्या कैसा सुनाई देता है, व्हाट इज वेसिकुलर। ठीक है, तो नॉर्मल जो लॉन्ग साउंड होता है वो मेनली दो तीन टाइप की होती है। ठीक है, थ्री टाइप्स की होती है। एक होती है वेसिकुलर, क्या होती है, वेसिकुलर। नेक्स्ट होती है ब्रोंकियल, एंड 3 नंबर में होती है ब्रोंकियो वेसिकुलर। ठीक है, क्या होती है, ब्रोंको वेसिकुलर, ब्रोंको वेसिकुलर। ठीक है, तो जो पहला जो वेसिकुलर साउंड होता है वो आपका एडल्ट में जो नॉर्मल साउंड, ठीक है, जो ये क्या है, नॉर्मल एडल्ट का, ये एडल्ट का नॉर्मल लॉन्ग साउंड है। ठीक है, तो एडल्ट में ये वाला आपको साउंड सुनाई देगा, वेसिकुलर। अगर आप स्टेथो देखें, मतलब आपको क्या सुनाई देगा, मतलब वेसिकुलर का मतलब क्या है, अगर उसको क्लिनिकली मैनिफेस्ट करेंगे कि कैसे सुनाई देगा, तो जो लाइक जो साउंड होगा आपका सॉफ्ट होगा। ठीक है, और क्या दिखाई देगा, लो पिच्ड। एक है हाई पिच्ड, एक है लो पिच्ड। पिच मतलब आप समझ पा रहे होंगे, लाइक एक जो वॉल्यूम का, लंग्स का जो वॉल्यूम का साउंड होगा, एक हाई लाइक अगर ऐसा हुआ तो हाई पिच, ये अगर उससे थोड़ा कम होगा तो लो पिच। ठीक है, नेक्स्ट जेंटल, लाइक जेंटल साउंड में एक है, देन रसलिंग साउंड, क्या होगा, रसलिंग साउंड। ठीक है, तो ये है आपका वेसिकुलर साउंड। ये क्या है, वेसिकुलर साउंड। ये सब आपको लाइक क्लिनिकली मैनिफेस्ट होगा। ठीक है, तो क्या क्या दिखाई देगा आपको, सॉफ्ट, लो पिच्ड, जेंटल एंड रसलिंग साउंड। तो ये हो गया आपका एडल्ट का जो वेसिकुलर साउंड जो एडल्ट में दिखाई देता है। ठीक है, तो अभी यहाँ पे हम तीन टाइप के बात किए हैं। एक मतलब नॉर्मल लॉन्ग साउंड के बारे में, एडल्ट में तो वेसिकुलर है, वेसिकुलर छोड़ के। दूसरा बात की ब्रोंकियल एंड ब्रोंको वेसिकुलर। ठीक है, तो आपको ब्रोंकियल में क्या दिखाई देगा, एंड आपको ब्रोंको वेसिकुलर, मतलब आप कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे, मेरा बोलना ये है आप कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे। ठीक है, देखो ये जो वेसिकुलर साउंड है, अगर इंस्पिरेशन और एक्सप्रेशन के हम लोग रेशियो का देखेंगे, ठीक है, जो वेसिकुलर साउंड में अगर हम इंस्पिरेशन और एक्सप्रेशन रेशियो देखेंगे, ठीक है, क्या देखेंगे, इंस्पिरेशन और एक्सप्रेशन का अगर रेशियो देखेंगे तो ये 3:1 रहता है। ठीक है, लाइक अगर इंस्पिरेशन अगर आपका 3 गुना रहेगा, एक्सप्रेशन 1 गुना रहेगा, ये होती है वेसिकुलर में डिफरेंस। ठीक है, और दूसरा जो बात किए थे ब्रोंकियल, और एक है ब्रोंको वेसिकुलर। ठीक है, तो अगर ब्रोंकियल का बात करेंगे, तो अगर आपको ब्रोंकियल का बात करेंगे, आपको ऐसे क्लिनिकली क्या मैनिफेस्ट दिखाई देगा, आपको लाउड, मतलब थोड़ा ज़्यादा साउंड होगा। ठीक है, एंड हाई पिच, लाउड, और क्या दिखाई देगा, हाई पिच्ड एंड रिजम्बल एयर। ठीक है, लाइक ऐसा लग रहा है आपकी एयर पास हो रहा है, पास मतलब ये जो मतलब एक जैसे पाइप में
अगर आप पाइप में एक फूकोगे, एक आपका मुंह से अगर हवा निकालोगे, जिससे एक साउंड क्रिएट होता है ना। अगर आपने देखा कभी ये जो आपका इलेक्ट्रिक पाइप आता है जो हमारा वायरिंग के लिए यूज़ करते हैं, उसमें आप कभी फूक के देखो, ठीक है। नहीं तो ये जो आप पेन में जो फूकते हो ना, ठीक है, आप पेन का रिफिल निकाल के आप जब एयर मुंह से एयर फूकते हो, एक साउंड क्रिएट होता है, वो उसको बोलते हैं रिजम्बल एयर, ठीक है। आप खुद ट्राई करना, उसको बोलते हैं रिजम्बल एयर, ठीक है। तो अगर ऐसा क्लिनिकल मैनिफेस्ट आपको दिखाई दे रहा है, वो होती है ब्रोंकियल का। अगर सेम यहाँ पे आई/ई रेशियो की बात करेंगे कि आपका ब्रोंकियल में आई/ई रेशियो कितना रहेगा, ये रहेगा 2:3। कितना रहेगा? 2:3। लाइक अगर आपका इंस्पिरेशन आपका 2 गुना रहेगा, तो एक्सपिरेशन आपका 3 गुना रहेगा। एक्सपिरेशन कितना रहेगा? 3 गुना। सेम है अगर नेक्स्ट ब्रोंकियोवेसिकुलर के बारे में बात करेंगे, ठीक है, ब्रोंकियोवेसिकुलर के बारे में बात करेंगे, तो वहाँ पर आपको कैसा क्लिनिकल मैनिफेस्ट दिखाई देगा। वहाँ पर आपका लाउड हो रहा था, यहाँ पर क्या होगा? आपका मीडियम पिच रहेगा, ठीक है। ये जो यहाँ पर हाई पिच था, इधर लो पिच था, यहाँ पर आपका मीडियम पिच्ड रहेगा, ठीक है। क्या रहेगा? मीडियम पिच्ड, ठीक है। देन जो इंटेंसिटी जो होगा आपका, मीडियम पिच के साथ जो इंटेंसिटी जो होगा, वो आपका एंटीरियरली, मतलब ये एक्चुअली ब्रोंकोवेसिकुलर साउंड कहाँ सुनाई देते हैं? अगर एनाटॉमिकली बात करेंगे, अगर हम एनाटॉमिकली बात करेंगे कि कौन सा जगह में आपको ब्रोंकोवेसिकुलर साउंड आपको सुनाई देगा, ठीक है। तो ये जो एंटीरियरली आपको क्या करना है, एनाटॉमिकली आपको कहाँ सुनाई देगा? एंटीरियरली मेन स्टेम ब्रोंकाई, ठीक है। एंटीरियरली आपको कहाँ सुनाई देगा? मेन स्टेम ब्रोंकाई में। मतलब अगर हम बात करेंगे, आप क्या करोगे, या तो स्टर्नम, ठीक है, एक स्टर्नम का साइड, या तो आप पोस्टीरियरली, मतलब ये कहाँ होगा? साइड ऑफ स्टर्नम। और आपको कहाँ सुनाई देगा? स्टर्नम का साइड में सुनाई देगा, या तो पोस्टीरियरली, ये तो हो गया आपका एंटीरियरली, या तो पोस्टीरियरली बिटवीन। पोस्टीरियरली आपको कहाँ सुनाई देगा? पोस्टीरियरली बिटवीन द स्कैपुला, बिटवीन स्कैपुला, ठीक है। ये हो गया आपका ब्रोंकियोवेसिकुलर साउंड, ये हो गया आपका ब्रोंकियोवेसिकुलर साउंड, ठीक है। तो इसका जो अगर आई रेशियो का अगर बात करेंगे कि आपका आई/ई रेशियो कहाँ पर दिखाई देगा? आपका आई/ई रेशियो आपको कहाँ दिखाई देगा? सॉरी, कितना होगा? तो ये आपका 1:1 दिखाई देगा। लाइक इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन का जो रेशियो रहेगा वो आपको सेम रहेगा। होप आपको इसमें कुछ डाउट नहीं होगा वेसिकुलर साउंड में, वेसिकुलर, ब्रोंकियल एंड आपका ब्रोंको वेसिकुलर में, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं जो रिजोनेंस साउंड। नेक्स्ट क्या बात करेंगे? रिजोनेंस। देखो ये जो रिजोनेंस जो साउंड होता है, ये मेनली चिल्ड्रेन में, ये मेनली आपका चिल्ड्रेन में नॉर्मल होता है। चिल्ड्रेन में आपका ये नॉर्मल है, ठीक है। मतलब नॉर्मल साउंड आपका चिल्ड्रेन में कौन सा सुनाई देगा? रिजोनेंस। एडल्ट में आपका वेसिकुलर, ठीक है। तो रिजोनेंस साउंड में आप क्लिनिकली कैसे मैनिफेस्ट करोगे? आपको क्या सुनाई देगा? सेम यहाँ पर आपका लो पिच्ड रहेगा, क्या रहेगा? लो पिच्ड रहेगा, ठीक है, लो पिच्ड साउंड, बस इतना ही, लो पिच्ड रहेगा। जैसे एडल्ट में क्या था? लो पिच्ड, सॉफ्ट, रसलिंग साउंड, जेंटल, ठीक है। ये हो गया आपका चिल्ड्रेन का, मतलब एडल्ट और चिल्ड्रेन का जो डिफ्रेंसिएशन है, आपको वेसिकुलर सुनाई देगा, चिल्ड्रेन में रिजोनेंस। अदर का जो अदर जो होती है, जो अदर नॉर्मल साउंड, ये हमने ऑलरेडी बात कर ली है। ब्रोंकियोवेसिकुलर साउंड क्या होगा, ब्रोंकियल साउंड क्या होगा, हमने ऑलरेडी ये बात कर ली है कि ब्रोंकियोवेसिकुलर साउंड आपको कहाँ दिखाई देगा एनाटोमिकली, प्लस आपका ब्रोंकियल कौन सा होगा, यहाँ पर हमने ऑलरेडी बात कर लिए हैं। आप इसको देख सकते हो। ब्रोंकियल में आपका लाउड, हाई पिच्ड, रिजेम्बल एयर। रिजेम्बल एयर किसको बोलेंगे? आप एक पाइप में, जैसे मान लो आप पेन लेना है, ठीक है, पेन का रिफिल लेना है, डॉट पेन लेना है, बॉल पेन नहीं, ठीक है। तो आपको रिफिल निकाल के अगर आप मुंह से आप एक एयर फूकोगे, ठीक है, वो पेन के अंदर जो एक साउंड क्रिएट होगा उसको बोलते हैं रिजेम्बल एयर, ठीक है। ये डिफरेंस हो गया। नेक्स्ट जो हम अबनॉर्मल लॉन्ग साउंड के बारे में बात किए थे,
तो आपको क्या क्या दिखाई देगा। देखिए, आपको ये डायग्राम लेके आए हैं ताकि आपको पूरा इजी हो जाएगा, स्पेशली स्टूडेंट्स के लिए, नर्सिंग स्टूडेंट्स जो भी एग्ज़ाम दे रहे हैं उन लोगों के लिए बहुत इजी होगा। क्योंकि अगर आप कभी कॉम्पिटिटिव के प्रिपेयर कर रहे हो, या देखो, ज़रूरी नहीं है कि अब अगर आप एग्ज़ाम दे रहे हो तो आपको पता होना चाहिए। आपको एटलीस्ट जनरल मतलब नॉर्मल जो नॉलेज है, अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो उसको पता होना चाहिए, राइट? तो यहाँ पर जो बात करेंगे, देखो यहाँ पर लॉन्ग साउंड दिया हुआ है, ये आपका लॉन्ग साउंड है। ये मतलब क्या आपको दिखाई देगा, डिस्क्रिप्शन इन द सेंस मतलब ये क्या आपका पॉसिबिलिटीज दिखाई देगा एंड पॉसिबल कॉज, उसका रिलेटेड कॉज क्या होता है। देखो, आपने abnormal साउंड सुना होगा कि रोंकाई, तो एक्चुअली ये रोंकाई होता क्या है, ठीक है। देखो यहाँ पे दिया हुआ है कंटिन्यूस रॉम्बलिंग, रॉम्बलिंग दिया हुआ है, प्लस स्नोरिंग। अपने स्नोर नाक डाकते हैं ना, जिसको बोलते हैं ना रात में सोने का टाइम में जो नाक डाकते हैं, रात को स्नोरिंग करते हैं, वो साउंड। या तो और आपको क्या, रेटलिंग साउंड, ठीक है। ये कहाँ पे, मेनली लार्ज एयरवे में। लार्ज एयरवे मतलब आपका जो ब्रोंक्यूल्स होता है ना, जो ब्रोंकाई होता है, जैसे ट्राकिया डिवाइड होके आपका ये ट्राकिया, ट्राकिया डिवाइड होके ब्रोंकाई, ब्रोंकाई से आपका ब्रोंकियल्स, उसके बाद आपका वेसिकल्स, ये सब है। तो ये जो लार्ज एयरवे, ये आपका लार्ज एयरवे, जो ब्रोंकाई से ये जो साउंड कहाँ से आता है, लाइक अगर आपका लार्ज एयरवे सिक्रेशन से भरा हुआ होगा, ब्रोंकियस ब्रोंकाई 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 अगर सिक्रेशन से भरा होगा तो आपको रोंकाई साउंड सुनाई देगा। एंड ये मोस्टली जो ड्यूरिंग आपका एक्सपिरेशन सुनाई देगा, ठीक है। इसका पॉसिबल कॉज मेनली कहाँ कहाँ आपको दिखाई देता है, सीओपीडी, सिस्टिक फाइब्रोसिस एंड न्यूमोनिया, ठीक है। ये होती है आपका रोंकाई साउंड। नेक्स्ट क्या होती है, हुईज, ठीक है। देखो हुईज क्या है, हुईज एक हाई पिच्ड साउंड है, हाई पिच्ड म्यूजिकल, आपने म्यूजिक सुना होगा, ठीक है, जो म्यूजिक जैसे लाइक म्यूजिकल साउंड, ठीक है। आपने एक म्यूजिक बजने का टाइम में जैसे एक साउंड सुनाई देता है, आप खुद एक ट्राई करो, ठीक है। हम आपके लिए साउंड दूसरा क्लास में एक लेके आएंगे, लाइक कौन सा क्या साउंड होता है, बट साउंड थोड़ा सा अलग अलग, जैसे इसलिए हमने यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में हमने मेंशन किए हैं कि म्यूजिकल साउंड या तो वाइब्रेशन साउंड, ठीक है, जैसे वाइब्रेट होगा, ठीक है, वाइब्रेशन जो ब्रोंकियल वाल्स में, ठीक है, ब्रोंकियल वाल में वाइब्रेशन होने से ऐसा आपको साउंड सुनाई देगा, जिसको बोलते हैं व्हीजिंग, व्हीज बोलेंगे, या जिसको बोलेंगे हम व्हीजिंग, क्या बोलते हैं, व्हीजिंग, ठीक है। जो कि मेनली इंस्पिरेशन का टाइम में सुनाई देता है, मेनली इंस्पिरेशन ड्यू टू ऑब्स्ट्रक्शन, अगर आपका एयरवे में ऑब्स्ट्रक्शन हुआ है तो आपको इंस्पिरेशन का टाइम में सुनाई देगा। या तो हम जिसको बोलेंगे, देखो आपका अगर ये मान लो आपका ये ट्रैकिया, ये आपका ब्रोंकाई, ये छोटा छोटा ब्रोंकियल्स, ठीक है, उसके बाद वेसिकल्स, उसके बाद आपका अल्वियोलाई, ठीक है। तो ये अगर आपका ब्लॉक होगा तो दैट मीन्स आपका नेरो होगा, ठीक है। तो इसीलिए बोला है कि नेरोड एयर फ्लो लिमिटेशन, आपका एयर जितना जाना चाहिए, मान लो 80% एयर आपको ये पाइप में आपका जाना चाहिए, मतलब ये आपका ब्रोंकाई हो गया, बट ये नेरो होके क्या हो गया, ऐसे, ठीक है, ये नेरो हो गया, ठीक है। तो जिसके वजह से आपका एयर फ्लो लिमिटेशन हो गया है। तो ये सब चीज़ होने से आपको मतलब व्हीजिंग में आपको कौन सा क्लिनिकल मैनिफेस्ट करोगे कि हाई पिच्ड होगा, म्यूजिकल साउंड होगा, वाइब्रेशन मतलब ये ब्रोंकियल जो ब्रोंकियल वाल्स होता है उसका वाइब्रेशन होने से ऐसा होता है, ठीक है। प्लस आपका एयरवे जो है वो आपको नैरो दिखाई देगा। जो पॉसिबल कॉज क्या है, आस्थमा, सीओपीडी एंड एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन, ठीक है। नेक्स्ट होती है स्ट्राइडर। अपना स्ट्राइडर, देखो जो लोग स्टूडेंट्स हैं या जो लोग मतलब क्लिनिकली अगर काम कर रहे हैं, जिनका मान लो जो इनका भी सेम नेरो एयरवे, ठीक है, मान लो किसी का मास हो गया है, किसी का लाइक ट्रैकिया के पास में, या तो कुछ ब्लॉकेज की वजह से कुछ मास हो गया ज़्यादा, जिसका मान लो जो जो गोइटर होते हैं, गोइटर एक्चुअली तो गोइटर नहीं होता है, जिनका ट्रैकेस्टोमी होता है, कुछ इन्फेक्शन हो गया, ठीक है, उन लोगों का केस में मान लो स्ट्राइडर दिखाई दे रहे हैं, अगर आप देखना चाहते हो, ठीक है, लाइक कैसा साउंड सुनाई देगा, खुद से तो आवाज़ नहीं निकाल सकते, बट अब अगर होगा तो आप यूट्यूब में साउंड या तो गूगल में ट्राई करके देखो, हम भी आपके लिए क्लास लेके आएंगे स्पेशली साउंड का, ठीक है। ये आपको क्या होगा, कंटिन्यूअस मतलब कैसा सुनाई देगा, कंटिन्यूअस म्यूजिकल और क्राउनिंग साउंड, ठीक है, इन्हें कांस्टेंट, ये आपको कॉन्स्टेंटली सुनाई देगा, लेकिन
ये तो नहीं हुआ बट ऐसा टाइप का होगा, ठीक है। जो कि पार्शियल ऑब्स्ट्रक्शन, मतलब ये जो ऑब्स्ट्रक्शन कहाँ होगा, अगर आपको पूछे कि स्ट्राइडर में कौन सा एयरवे आपका ऑब्स्ट्रक्शन होता है, मेनली आपका लेयरिंग्स और ट्रैकिया, ये दोनों अगर ऑब्स्ट्रक्ट होगा तो आपको स्ट्राइडर साउंड सुनाई देगा। ये भी सेम एज नेरोड एयरवे, बट व्हीजिंग में क्या हो रहा था, आपका लार्ज एयरवे आपका ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा था, ठीक है। आपको लार्ज एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा था, हाँ। तो स्ट्राइडर में आपको पॉसिबल आपको कॉज क्या होगा, जो ये देखिए जो क्रूप है, एपिग्लोटाइटिस है, ठीक है, वोकल कॉर्ड एडिमा हो गया, मतलब वोकल कॉर्ड एडिमा आफ्टर एक्सटुबेशन, अगर कोई पेशेंट इंटुबेटेड है, फिर क्योंकि क्या होता है यूजुअली, अगर कोई पेशेंट नॉर्मली इंटुबेटेड है, देखो अगर मोर देन 7 डेज हो जाता है ना, अगर एक पेशेंट मोर देन 7 डेज इंटुबेट हो रहा है, इंटुबेट इन द सेंस हम लोग उसको ईटी लगा के रख रहे हैं, तो चांसेस क्या होता है कि वोकल कॉर्ड इडिमा होने का चांसेस होता है, ठीक है। वोकल कॉर्ड इडिमा होने का चांसेस होता है। एंड सो आफ्टर एक्सटुबेशन आपको स्ट्राइडर दिखाई मिलेगा, आफ्टर एक्सटुबेशन आपको स्ट्राइडर दिखाई देगा, ठीक है। ये होती है आपका स्ट्राइडर। नेक्स्ट क्या होती है, क्रिपिटेशन। अभी हम बोलेंगे क्रिपिटेशन, आपको क्रिपिटेशन एक्चुअली साउंड क्या है, क्रिपिटेशन, और इसको हम लोग क्या बोलेंगे, जो पल्मोनरी, सॉरी, जो ऑल्सो नोन एज लाइक प्लूरल फ्रिक्शन रिप। क्या है प्लूरल फ्रिक्शन रिप? प्लूरल फ्रिक्शन रिप क्या होता है, जो आपका प्लूरल कैविटी होता है, कभी कभी क्या होता है प्लूरल कैविटी और लंग्स के बीच में हमारा एक स्पेस गया है, जिसको हम बोलते हैं, देखो ये आपका हो गया लंग्स। अभी अगर डिनोट करेंगे, मान लो थोड़ा, अगर इमेज ठीक से ही नहीं रहेगा तो प्लीज़ माफ़ कर देना। ये आपका प्लूरल कैविटी, ठीक है, ये आपका ऐसे कैविटी बना है, ये आपका डायफ्राग्राम है, ठीक है। ये जो स्पेस है, ये आपका प्लूरल स्पेस है। ये स्पेस क्या है, आपका प्लूरल स्पेस है। तो ये प्लूरल स्पेस के बीच में अगर रब हो रहा है, दैट मीन्स उसको बोलते हैं क्रिपिटेशन। अगर मैं आपको सीधा सा एक एग्जांपल समझाऊं, आप दो प्लास्टिक ले लो, ठीक है, एक हार्ड प्लास्टिक लेना है, ठीक है। दो प्लास्टिक को आप या मतलब हाफ आप कर दो, मतलब दो प्लास्टिक को एक साथ में रब करो, जो साउंड आपको सुनाई देगा ना, वो एक्चुअली में क्रिपिटेशन होता है। सेम एज जिसको बोलते हैं कि प्लूरल सरफेस, ये जो आपका प्लूरल सरफेस है जिसको हम बोले प्लूरल, ये जो प्लूरल सरफेस, ये इसका सरफेस है, ये लंग्स का सरफेस है, ये बिटवीन अगर रब होगा, दोनों रब होगा, तो उसके बाद जो साउंड आपका क्रिएट होता है, जिसको बोलते हैं क्रिपिटेशन, जो मोस्टली आपका इंस्पिरेशन में भी सुनाई देगा, एक्सप्रेशन में भी सुनाई देगा, क्योंकि दोनों तो एक साथ में रब हो रहा है ना। ऐसा जरूरी नहीं है कि ओनली इंस्पिरेशन में आपको सुनाई दो, ठीक है। अदरवाइज जिसको हम बोलते हैं कि प्लूरल फ्रिक्शन रिब होता है, ये क्या होता है, प्लूरल फ्रिक्शन रिब। तो आपको पॉसिबल कॉज क्या होगा, आपको प्लूरिसी, न्यूमोनिया या तो पल्मोनरी इन्फेक्शन में आपको दिखाई देगा, ठीक है, ये सब चीज में आपको दिखाई देगा। नेक्स्ट क्या होती है, जो एबनॉर्मल लॉन्ग साउंड है, एबनॉर्मल ब्रीथ, सॉरी एब्सेंट ब्रीथ साउंड। एब्सेंट ब्रीथ साउंड मतलब पेशेंट का आपका रेस्पिरेशन नहीं है, मे बी पेशेंट डेथ हो गया है, या तो आपका प्लूरल इफ्यूजन, लाइक पानी इतना भर गया है कि हमने साउंड साउंड सुनना, जो लंग साउंड सुनना हमारे लिए मुश्किल हो जा रहा है, ठीक है। डेथ में भी तो हो सकता है कि ना कि भाई एब्सेंट ब्रीथ साउंड, ठीक है। या तो आर्टिलेक्टासिस हो गया, जो मेनली सर्जरी के बाद जो मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन दिखाई देता है रेस्पिरेशन में, जो आपका सर्जरी के बाद, वो होती है आपकी आर्टिलेक्टासिस, ठीक है। या तो आपका लोबेक्टोमी हो गया। देखो लोबेक्टोमी जो है, देखो आपका राइट साइड में कितना लोब होती है, 3 लोब होती है, अपर लोब, मिडिल लोब, लोअर लोब। लेफ्ट साइड में 2 लोब होती है, ठीक है। क्योंकि आपका यहाँ पे जो हार्ट थोड़ा सा डेविएशन, मतलब हार्ट डेविएशन नहीं, हार्ट का आपका पोजीशन ऐसे, तो इसीलिए ऐसे ऐसे हार्ट आया है ना, तो इसीलिए आपका 2 लोब, अपर लोब और मिडिल लोब। अगर पार्शियली पर्टिकुलर मान लो राइट साइड, राइट लंग का अपर लोब को हमने रिमूव कर दिए, तो उसको बोलेंगे लोबेक्टोमी, ठीक है, उसको तो बोलेंगे लोबेक्टोमी। और ऊपर से स्पेसिफिकली मेंशन करना है कि राइट अपर लोबेक्टोमी, राइट मिडिल लोबेक्टोमी, ऐसे मेंशन होता है, ठीक है, जिसको बोलते हैं लोबेक्टोमी। बट न्यूमोनेक्टोमी में क्या होती है, जो हमारा एंटायर लंग्स को रिमूव करेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि भाई दोनों लंग्स रिमूव कर दें, ठीक है, दोनों लंग्स रिमूव अगर कर देंगे तो पेशेंट सांस कहाँ से लेगा, वो तो डेथ हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि देखो, मैं अगर एंटायर लंग्स का बात किया, दैट मीन्स ऐसा नहीं है कि आपका दोनों ही लंग्स रिमूव हुआ है, मतलब आइदर वन, हो सकता है आपका राइट हुआ हो सकता है आपका लेफ्ट साइड हुआ हो, बट आपका मतलब एंटर अगर राइट हो रहा है तो पूरा एंटायर राइट लंग आपका रिमूव हो रहा है, ठीक है।
ये होती है न्यूमोनेक्टोमी। ये आपको मतलब ये जो मेडिकल टर्मिनोलॉजी है ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये अबनॉर्मल लंग्स साउंड, ये अगर स्क्रीन में आपको कुछ भी डाउट हो रहा होगा तो प्लीज़ आप कमेंट जरूर करना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, एक होती है एबनॉर्मल लंग साउंड, वही सेम। तो और क्या साउंड सुनाई देगा, जो होती है हमारा क्रैकल्स। यहाँ पर क्रैकल्स भी डिफाइन किया गया है, ठीक है। क्रैकल्स भी आपका डिफाइन किया गया है कि क्रैकल्स आपको ऐसे सुनाई देगा, ठीक है। एक होती है आपकी फाइन क्रैकल्स, एक होती है कोर्स क्रैकल्स, ठीक है। तो फाइन क्रैकल्स जो होगा आपका शॉर्ट ड्यूरेशन, जो फाइन क्रैकल्स जो होगा ये मेनली शॉर्ट ड्यूरेशन दिखाई देगा। हाई पिच्ड साउंड जस्ट बिफोर द इंस्पिरेशन, ये मेनली जो फाइन क्रैकल्स जो होगा ये आपका मेनली आपका बिफोर इंस्पिरेशन दिखाई देगा, जो कि पॉसिबल कॉज क्या है, पल्मोनरी एडिमा, आर्टिलेक्टासिस, न्यूमोनिया और हार्ट फेलियर में दिखाई देगा। जो लाइक क्रैकल्स क्या होगा, मेनली आपका जो क्या है फ्लूइड कलेक्शन हो जाएगा, आपका क्या रहेगा, आपका फ्लूइड कलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। जिसमें आपका क्रैकल्स सुनाई देगा, लाइक घड़-घड़ की आवाज़, ठीक है। लाइक एक पानी मतलब बबलिंग साउंड जो होता है ना उसको बोलते हैं क्रैकल्स, ठीक है। अगर कोर्स क्रैकल की बात करेंगे ये मेनली लॉन्ग ड्यूरेशन का होगा, लो पिच साउंड में आएगा। ये तो आपका हाई पिच्ड, ये आपका लो पिच्ड रहेगा। बोथ आपका इंस्पिरेशन एंड एक्सप्रेशन में दिखाई देगा। एंड लोकेशन जो होगा पेरिफेरल लंग, देखो पेरिफेरल लंग इन द सेंस आपका मेनली ये जो पेरीफेरी पार्ट, देखो लंग्स का तो सेंट्रल पार्ट जो वेसिकल्स ये सब हो गया। पेरीफेरी पार्ट मतलब आपका ब्रोंकाई या तो ब्रोंकियोल्स, आपको ये जगह में आपको सुनाई देगा, ठीक है। ब्रोंकाई या तो ब्रोंकियोल्स आपको ये जगह में सुनाई देगा। जो कि लाइक देखो क्या लिखा है कि साउंड टू ब्लोइंग थ्रू स्ट्रॉ अंडर वाटर। मैंने जैसे अभी बबलिंग का बात किया, मतलब क्रैकल्स मतलब बबलिंग का बात किया, ठीक है। आप एक जब आप स्ट्रॉ से जूस पीते हो या कुछ जो कोल्ड ड्रिंक्स पीते हो, आप जब फिर फूकोगे वो स्ट्रॉ से आप नीचे मतलब एक ग्लास में आपका है, सपोज मान लो ये आपका ग्लास में ये आपका कोल्ड ड्रिंक्स रखा हुआ है, यहाँ पर आपका स्ट्रॉ लगा हुआ है, आप स्ट्रॉ से अगर फूकोगे तो यहाँ पे बबलिंग साउंड है ना, व्रुर, ऐसा टाइप का साउंड होता है, वो होती है आपका एक्चुअली क्रैकल्स, ठीक है। तो जो कोर्स क्रैकल क्या होगा, जो मतलब जैसे मान लो आप स्ट्रॉ से एयर देने के बाद जो साउंड क्रिएट होता है उसको बोलते हैं कोर्स क्रैकल्स, ठीक है। जो मेनली क्या होता है, इंटरमीडिएट जो मेनली आपका सिक्रेशन अगर भर गया होगा, क्योंकि आपका अगर पानी ज़्यादा जम रहा है तो दैट मीन सिक्रेशन आपका ज़्यादा है ना, जो कि सिक्रेशन के वजह से होता है, ठीक है। जो कॉज क्या हो रहता है, सेम एज पल्मोनरी एडिमा, न्यूमोनिया, सीओपीडी, मोस्ट प्रोबेबली जो भी होता है सीओपीडी केस में होता है, और प्लस अगर आपका सीवियर कंजेशन हो, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो है हाइपर रिजोनेंस, ठीक है। हाइपर देखो एक था रिजोनेंस, रिजोनेंस में हमारा क्या बात किए कि आपको लो पिच दिखाई देगा, जेंटल दिखाई देगा, सॉरी लो पिच दिखाई देगा, वो तो जेंटल जो हो गया वेसिकल्स का, लो पिच सिर्फ लो पिच। बट यहाँ पे हाइपर रिजोनेंस में क्या होगा, जो लाउड, ठीक है, लो पिच के साथ आपका लाउड साउंड सुनाई देगा, ठीक है। जो नॉर्मली रिजोनेंट साउंड प्रोड्यूस होता है उसका ऊपर, लाइक लाउड एंड लो पिच साउंड ओवर द एरिया, नॉर्मली जहाँ पर आपका रिजोनेंट साउंड प्रोड्यूस होता है। ये मेनली आपको कहाँ दिखाई देगा, सीओपीडी, लाइक आपका लंग हाइपर इन्फ्लेशन। सीओपीडी में क्या होता है, आपका जो लंग का साइज वो आपको ज़्यादा बड़ा दिखाई देता है, क्योंकि आपका सीओपीडी में लंग्स बड़ा ही होता है, ठीक है। जो हाइपर इन्फ्लेशन एक्सेसिव एयर होने से, एंड लॉन्ग क्लाप्स आस्थमा में दिखाई देता है। नेक्स्ट है आपका डलनेस, ठीक है, डलनेस, डलनेस क्या होता है, लाइक ए मीडियम पिच्ड साउंड, ये आपका सेम है जहाँ पे आपका रिजोनेंट साउंड प्रोड्यूस होता है, आपका वहाँ पर मीडियम पिच, यहाँ पर तो हो गया था लो पिच, बट वहाँ पर क्या होगा मीडियम पिच साउंड सुनाई देगा, जो कि आपका प्लूरल इफ्यूजन एंड न्यूमोनिया में दिखाई देता है, जिसको हम बोलते हैं डॉलनेस, क्या बोलते हैं डॉलनेस, ठीक है। जिसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि ये जो आपका डॉलनेस कैसे दिखाई देगा, लाइक जो आपका प्लूरल स्पेस है ना, प्लूरल स्पेस का मैंने बात की कि ये आपका हो गया लंग्स, ये आपका हो गया लंग्स, और ये जो है जो ये जो आपका जो कैविटी है ये आपका प्लूरल कैविटी है, ये आपका लंग्स है जिसको हम बोलते हैं कि प्लूरल स्पेस, ये पार्ट को हम लोग प्लूरल स्पेस बोलते हैं। तो ये प्लूरल स्पेस में क्या होगा, जो फ्लूइड फील्ड हो जाएगा, लाइक पानी जम जाएगा, ठीक है।
अगर लंग्स में देखो, लंग्स जो है ये एयर का पार्ट है, ये एयर का पार्ट है, इसमें पानी नहीं भरता है। अगर पानी जम रहा है दैट मीन्स आपका कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ये आपका abnormal साउंड एंड abnormal लंग साउंड एंड नॉर्मल लंग साउंड के बारे में बात की। अगर प्लीज़ आपको फिर भी कुछ डाउट है तो प्लीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताइए, एंड प्लीज़ चैनल को लाइक करो एंड सब्सक्राइब करो। थैंक यू सो मच।